ढिंकी चिड़िया खूबसूरत ना सी सारा दिन बुराइयां करती थी। पता नहीं इस मनहूस को कैसे बहू बना कर आई, बिल्कुल सुंदर नहीं है, मेरी तरह तो कुछ सुंदर होती। माँ जी सुंदर तो हूँ, बस बस नाक ही टेढ़ी है, बस कर दे बस कर दे। हर तरफ तो डांग ही टांग है, पता नहीं सुंदर बहू होती तो मेरे तो नसीब खुल जाते। लोग कहते हैं इतनी काली मुकाली बहू कहाँ से लेकर आई है, मैं तो सुकून बर्बाद हो गया है। हर किसी के ताने सुन सुन कर कुछ करीम शरीम लगा लिया कर, कब से कहा है सुंदर बन जा, लेकिन तुम तो माँ जी मैं हूँ ही ऐसी, क्यों मुझे बहू बनाया था? बस कर दे, चिकनी मुकनी बातें करके तुम सिर्फ अपने मेरे बेटे को बहला सकती हो, मुझे नहीं बहला सकती। अपनी ये स्पूटेड बातें अपने पास रखा करो, मुझे ज्यादा दलीलें देने की जरूरत नहीं है। ऐसे ही बहू जाती है अपने बैगन के खेतों में, वो बहुत दुखी होती है अपनी सास की। मेरी सास हमेशा मेरी बुराइयां करती रहती है कि मैं अच्छी नहीं हूँ, ना खूबसूरत हूँ। बस मेरी सास तो बहुत ऐसे ही कई दिन गुजर जाते हैं। वो खेतों में आती, मिठू मिठू मेरी सास मेरी बहुत बुराइयां करती है। काश मैं शादी ना करती इनके घर में, काश मैं भी सुंदर और खूबसूरत होती जैसे जंगल के पंछी हैं। खूबसूरत और नैन नक्श वाले। मेरी सास तो हर टाइम मुझे मनहूस और बदकिस्मत बोलती रहती है। हाय मेरा क्या बनेगा, कोई भी मुझसे प्यार नहीं करता। बस आकाश जी तो बहुत चाहते हैं मुझे, कहते हैं रानी हो रानी, मेरे दिल की रानी। उन्हीं की वजह से हूँ ऐसे ही कई दिन गुजर जाते हैं। हाँ हाँ तुम रानी से कहीं कम थोड़ी दिखती हो, बहुत सुंदर लगती हो। वैसे भी अगर आकाश तुमसे मोहब्बत करता है तो सास कुछ भी बोले एक कान से सुनो दूसरे से निकाल दो। इन सासों का तो मन ही यही होता है, ये सोचकर वो चली। हाय हाय जब भी मेरे सामने आती हो तुम्हारा हुलिया देखकर कसम से गुस्सा आ जाता है। कितनी बार कहा है मेरे सामने ऐसे ना आकर बैठा करो, बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगते मुझे तुम। बस बदसूरत बदसूरत। सासू माँ इसमें मेरा क्या कसूर है, आप हमेशा मुझे भला भुला कहती रहती हैं। क्या मैंने ये कुछ किया है? बस छोटी थी तो चोट लग गई थी, इसलिए थोड़े से जख्मों के निशान हैं, और तो मुझ पे कोई कमी नहीं है। कोई क्रीम अच्छी सी लूंगी मेडिकल से तो ठीक हो जाऊंगी, बस बचपन के घाव है जाते ही नहीं है सासू माँ। अब इसमें कौन सा मेरा दोष है, ये तो बनाने वाले को। बस बस हर किसी पर इल्जाम मत लगा दिया करो। ठीक है, अब तुम कुछ फ्रूट उठा कर दो, मैंने खाने हैं, बहुत भूख लग रही है। अब तुम जाओ, मैं शहर वाले घर में कुछ दिन रहूंगी, तुम्हारा साया ना दिखे तो सही है। थक। सासू माँ तो शहर वाले घर में चली गई हैं, मैं यहाँ पर उदास हो गई हूँ। वो होती हैं ताने शाने देती हैं तो मेरा मन लगा रहता है, अब तो ताने भी नहीं देती, लेकिन उनके बगैर मुझे सुकून भी नहीं है। काश सासू माँ फिर से वापस आ जाए, वही ताने ही मुझे खवाना है। ताने देती हैं घर में चलो खुशियां ही खुशियां होती हैं, ऐसे तो घर उदास हो गया है उनके बगैर सुना सुना। उनको तो मेरी शक्ल ही नहीं पसंद, लेकिन मैं क्या करूँ, आकाश जी की वजह से रहती थी, अब वो मुझे छोड़कर चली गई हैं। अब मैं सासू माँ बहू बहू मुझे माफ कर दो, तुम्हारे बिना मैं नहीं रह सकती, नहीं रह सकती। तुम्हें डांटती, तुम्हारे से बात करती तो मेरा मन लगा रहता, वहाँ शहर में मुझे बिल्कुल मन नहीं लगता। तुम्हारे खाने, तुम्हारी सफाई सुथराई, मुझे सब याद आता था। बहू तुम बहुत अच्छी हो, बस थोड़े से घाव ही तो हैं। सारी जिंदगी मैंने तुम्हें बदसूरत कहा नहीं माँ जी नहीं, आप क्यों माफी मांग रही हैं? मैं तो खुद आपके बिना बिल्कुल उदास रह गई थी, बिल्कुल भी मेरा यहाँ मन नहीं करता था कि मैं क्या करूँ क्या करूँ। बहुत परेशान और उदास हो जाती थी माँ जी आपके बिना, बहुत परेशानी है। आप आ गई हो तो जैसे मेरे घर में बाहर आ गई है। अब आप कहीं नहीं जाना, मैं कहीं नहीं जाने दूंगी आपको। आप बस मेरे साथ ही रहेंगे, इकट्ठे हम दोनों मिलकर रहेंगे सास बहू, एक दूसरे का ख्याल रखेंगे। मैं आपके लिए अच्छा अच्छा खाना बना कर आ रही हूँ, आलू गोश्त बनाऊंगी आपके लिए, बिरयानी चिकन पुलाव भी बनाऊंगी, जो कहेंगी वो बना कर खिलाऊंगी।
आप डांट भी दें, बुरा भी कह दें तो बुरा नहीं लगेगा। नहीं नहीं बहू, तुम तो बहुत सुंदर हो, बहुत खूबसूरत हो। तुम्हारे मन की खूबसूरती तुम्हारी ज़ाहिरी खूबसूरती से ज़्यादा अच्छी है, जो सबका दिल जीत लेती है। मन की खूबसूरती ही खूबसूरती होती है, ज़ाहिरी खूबसूरती से कुछ नहीं। ऐसे ही बहू खाना बनाने लग जाती है।